कितने ओए होए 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 माशाल्लाह। ये मकाऊ की ब्रीड के होते हैं, ये पहाड़ में ही रहते हैं और ये हैंड टेम हो जाते हैं। इधर पहाड़ी तोते बोलते हैं ना। पहाड़ी तोते। ओए होए होए कितने प्यारे लग रहे हैं यार, माशाल्लाह माशाल्लाह। तो गाइस ये तो बहुत बड़े बड़े हैं, बिल्कुल पहाड़ी तोते की तरह। फर्दीन अंदर चलते हैं। और ये देखो बछड़ी यार, ओए यार मुंडे मुंडे ये तो बिल्कुल मुंडी मुंडी गया अब इसकी यार। कैसे हो रहा है यार? ये तो बिल्कुल खजले हो रहे हैं फर्दीन यार, ये तो बहुत बेकार हो रहे हैं। दोस्तों ये देखिए, ये रखो रखो रखो, ये रखो यार, ये बीमारी में है, तुम्हें भी बीमारी लग जाएगी। चलो ओए होए होए होए, पिंचेस हैं तो यार, पिंचेस भाई ये जंगली है यार, ये जंगली है तो। ओए होए होए कैद में कर रखा है इन्हें यार। चलो चलो अंदर चलो चलो।